نحمد ونصلي على رسول الكريم ما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من تقى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى ويسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها. ابھی آپ نے سورہ نازیات کی آیت 27 سے 46 کی تلاوت سماعت فرمائی. پیش ہے ان آیتوں کا ترجمہ اور تفسیر تفسیر ابن کثیر سے. اَنتُم اَشَدُّ خَلْقًا اَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا. آیت 27. رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا. آیت 28. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا. آیت 29. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا. آیت 30. أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا. آیت 31. وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا. آیت 32. متاع لکم ولانعامکم. آیت 33. ترجمہ: کیا تمہارا پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے یا آسمان کا؟ اللہ نے آسمان بنایا, اس کی چھت بلند کی اور اسے درست کیا, اس کی رات تاریک اور دن روشن بنایا اور اس کے بعد زمین بچھائی, اس سے پانی اور چارہ نکالا اور اس پر پہاڑ گاڑ دیے تاکہ تم اور تمہارے جانور فائدہ اٹھائیں. یہ تھا ترجمہ سورہ نازیات کی آیت 27 سے 33 کا تفسیر. آیت 27. زندگی بعد الموت سے زیادہ مشکل کام تخلیق آسمان و زمین ہے, یعنی زندگی بعد الموت سے زیادہ مشکل کام آسمانوں کو پیدا کرنا ہے. سورہ غافر کی آیت 57 نے فرمایا, زمین و آسمان کی پیدائش انسان کی پیدائش سے زیادہ مشکل ہے. سورہ یاسین کی آیت 81 میں فرمایا, جس نے زمین و آسمان بنائے کیا وہ ان جیسے انسانوں کو دوبارہ نہیں پیدا کر سکتا؟ ضرور پیدا کر سکتا ہے. آیت 28. اللہ نے آسمان اونچا چوڑا چکلا اور ہموار بنایا, پھر اس میں تارے جڑ دیے جو اندھیری رات میں خوب چمکتے ہیں. آیت 29. یعنی رات میں اندھیرا کر دیا اور دن میں اجالا. آیت 30. پہلے زمین بنی پھر آسمان. اوپر گزر چکا ہے کہ آسمان سے پہلے زمین بنائی گئی. ہاں, برکات زمین کا ظہور آسمان کی پیدائش کے بعد ہوا. آیت 31. زمین سے پانی نکال کر طرح طرح کے پھل پھول اور سبزیاں پیدا کی گئیں. آیت 32. زمین پر پہاڑوں کا بوجھ ڈال دیا گیا, اس کی تدابیر کا علم اللہ ہی کو ہے اور اللہ لوگوں پر بڑا ہی مہربان ہے. انسان بڑا سخت ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب اللہ نے زمین پیدا کی تو وہ ہلتی تھی, آخر اس پر پہاڑ گاڑ دیے گئے.
जिससे ज़मीन का हिलना बंद हो गया। पहाड़ों पर फरिश्तों को बड़ा ताज्जुब हुआ। पूछने लगे, ऐ अल्लाह, क्या तेरी मखलूक में इन पहाड़ों से भी ज़्यादा कोई सख्त चीज़ है? फरमाया, हाँ, लोहा। पूछा, लोहे से ज़्यादा? फरमाया, आग। पूछा, आग से ज़्यादा? फरमाया, पानी। पूछा, पानी से ज़्यादा? फरमाया, हवा। पूछा, हवा से ज़्यादा? फरमाया, इंसान, जो सीधे हाथ से इस तरह खर्च करता है कि बाएं हाथ को भी खबर नहीं होगी। आयत 33, ज़मीन और ज़मीन की सारी बहारें इंसान के लिए, यानी ज़मीन से चश्मों का जारी करना, उसके छिपे ख़जानों को बाहर लाना, उससे गल्ला और फल फूल उगाना और उस पर पहाड़ों का बोझ डालना, इसलिए है कि उससे तुम और तुम्हारे जानवर पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। फिर जानवर भी इंसान ही के काम आते हैं। फ़ैज़ा जा अतिमतुल कुबरा, आयतें 34, यौम तज़क्कर इंसान मासा, आयत 35, बबुर्रिज़तिल जहीम लिमन यरा, आयत 36, फअम्मा मन तगा, आयत 37, आसरल हयात दुनिया, आयत 38, फ़इन्नल जहीम हियल मावा, आयत 39, वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही वनहा नफ्स अनिल हवा, आयत 40, फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, आयत 41, यसअलूनका अनिस्साति अय्यान मुरसाहा, आयत 42, फ़ीमा अंत मिन ज़िक्राहा, आयत 43, इला रब्बिका मुंतहाहा, आयत 44, इन्नमा अंत मुंज़िरु मन यख्शाहा, आयत 45, कअन्नहुम यौमा यरौनहा लम यलबसु इल्ला अशियतन औ ज़ुहाहा, आयत 46। तर्जमा, फिर जब बड़े हादसे का ज़हूर होगा, जिस दिन इंसान अपने किए हुए काम याद करेगा और दोज़ख़ देखने वालों के सामने लाई जाएगी, तो जिस किसी ने सरकशी की होगी और दुनियावी ज़िंदगी की दुनियावी ज़िंदगी महबूब समझी होगी, उसका ठिकाना जहन्नम ही में होगा। और जो अपने रब के सामने खड़े होने से डरता और जी को ख्वाहिशों से रोकता रहा होगा, उसका ठिकाना जन्नत ही होगा। लोग आपसे पूछते हैं कि कयामत कब आएगी, आपको उसकी तारीख से क्या ताल्लुक, उसकी इंतहा आपके रब की तरफ है। आप तो सिर्फ डरने वालों को उससे होशियार कर देने वाले हैं। जिस रोज़ ये उसे देख लेंगे तो उन्हें ऐसा मालूम होगा गोया वो दिन के आखिरी या अव्वल हिस्से में रहे हैं। ये था तर्जुमा आयत 34 से 46 का तफसीर। आयत 34, तामतुल कुबरा की तफसीर। तामतुल कुबरा कयामत का हादसा, क्योंकि वो सबसे बड़ा और हौलनाक हादसा होगा। सूरह कमर की आयत 46 में फरमाया, कयामत बड़ी सख्त और इंतहाई तलख है। आयत 35, कयामत के दिन अमल याद आएंगे, उस दिन इंसान अपने अमल याद करेगा। सूरह फजर की आयत 23 में फरमाया, उस दिन इंसान को होश आएगा, लेकिन अब होश का मौका कहाँ रहा। आयत 36, उस दिन लोग अपनी आँखों से जहन्नम देख लेंगे, क्योंकि वो उनके सामने घसीट कर लाई जाएगी। आयत 37, जहन्नमियों के औसाफ, यानी जिसने सरकशी और अल्लाह की नाफरमानी की होगी। आयत 38, दुनिया को आखरत पर तरजीह दी होगी और उसे दीन पर मुकद्दम किया होगा। आयत 39, ऐसों का ठिकाना जहन्नम, गिजा जक्कूम के तलख व नागवार फल और पीने के लिए सख्त खोलता हुआ पानी। जन्नतियों के औसाफ, आयत 40, यानी जो हमारे सामने खड़े होने से डरते, ख्वाहिशों को मारते और नाफरमानियों से बचते थे। आयत 41, उनके आराम की जगह जन्नत होगी। कयामत का इल्म किसी को भी नहीं। आयत 42 से 44, कयामत का बाज़ अल्लाह के न आपको इल्म है और न किसी और। सूरह आराफ की आयत 187 में फरमाया, उसका इल्म आसमान व ज़मीन वालों पर भारी है, वो तो अचानक आ जाएगी,
लोग तो आपसे ऐसे पूछ रहे हैं जैसे आप जानते ही हों। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के पूछने पर आपने फरमाया था कि पूछा जाने वाला पूछने वाले से ज़्यादा नहीं जानता। आयत 45। यानी आपका काम तो सिर्फ लोगों को चौकन्ना कर देना है, फिर जो अल्लाह से और उसके डरावों से डरेगा और ये समझेगा कि उसे एक दिन अदालत के कटहरे में खड़ा होना है, वो आपकी इताअत करेगा और कामयाब हो जाएगा। वरना बदबख्त तो आपकी बातों को और झुठला देंगे और उस दिन के मोहलक अजाबों में गिरफ्तार हो जाएंगे। 46। मैशर में दुनियावी ज़िंदगी बहुत कम मालूम होगी। जब लोग कब्रों से उठकर मैदान मैशर में जमा होंगे तो उन्हें उस वक्त दुनियावी ज़िंदगी बहुत ही कम महसूस होगी। ऐसा मालूम होगा जैसे सुबह या शाम का कुछ हिस्सा दुनिया में गुजारा था। आखिरत के मुकाबले में दुनिया की लंबी उम्र भी 2-4 घंटे की मालूम होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह नाज़ियात की तफसीर तमाम हुई। अल्लाह कबूल फरमाए, आमीन। ये था सूरह नाज़ियात की आयत 27 से 46 का तर्जुमा और तफसीर जो भी आपने समाअत फरमाई। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरआन व नफ़अना इय्याकुम बिज़ादिज़्ज़िक्रिल हकीम।